अस्सलामुअलैकुम जी जनाब, आज ये आया है हमारे पास 1 टन का हायर का आउटडोर का पीसीबी। इसमें मसला है कि इसकी सिस्टम ये लाइट ऑन नहीं हो रही। सिस्टम की इशू ये है कि यहाँ पर एसएमपीएस सर्किट जो है इसका ऑपरेट नहीं हो रहा, जिसकी वजह से E7 का एरर दे रहा है। ये E7 का एरर है इसमें। तो इसको क्लियर करते हैं और वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, फिर आपको चला कर दिखाते हैं इंशाल्लाह। जी, ये देख सकते हैं आप, ये पीसीबी रेडी हो गया और इसकी लाइट ऑन हो गई है। ये सिस्टम की इसकी जो एसएमपीएस थे 15 और 5 वोल्ट ये भी आ गए, ऑपरेट हो गए। E7 का एरर था इसमें। ये मोटर और ये कंप्रेसर अल्हम्दुलिल्लाह रेडी है। अल्लाह हाफिज़।